दोस्तों, आज क्रिप्टो करेंसी को दुनिया में हर इंसान जानता है। हर इंसान कहीं ना कहीं समझता है कि क्रिप्टो करेंसी एक बहुत बढ़िया इन्वेस्टमेंट है जो बहुत स्पीड में ग्रो हो रहा है और बहुत ज्यादा हाईली वोलेटाइल भी है। इसी बीच सुंदर पिचई ने यह भी कहा है कि उनका बेटा जो कि बहुत अभी छोटा है उम्र में, वो इथेरियम की माइनिंग करता है। इथेरियम जो कि क्रिप्टो करेंसी है। और अभी कुछ टाइम पहले ही एप्पल के सीईओ टिम कुक ने भी कहा कि उन्होंने भी बहुत सारी क्रिप्टो करेंसीज परचेज करके रखी हुई है। तो आप समझ सकते हैं कि क्रिप्टो का फ्यूचर क्या है और किस तरीके से क्रिप्टो करेंसी फ्यूचर में बहुत बड़े परफॉर्म करने वाली है और जो कि एक आम इंसान की जिंदगी का हिस्सा बनने वाली है बहुत ही जल्दी।